आदाब दोस्तों, मैं मोहम्मद मनीर आलम आपका स्वागत है हमारे चैनल पर, जिसमें आज हम जानेंगे कोस्कोपिन पेडियाट्रिक सस्पेंशन के बारे में। कोस्कोपिन पेडियाट्रिक सस्पेंशन बच्चों में किसी भी कारण से होने वाले खांसी को रिलीफ पहुंचाने के लिए शिशु रोग विशेषज्ञ द्वारा प्रिस्क्राइब किया जाता है। ये 60 ml के पैक में पाया जाता है और इसका मार्केट प्राइस मात्र 111 रुपया 87 पैसे है और इसका मैन्युफैक्चरिंग और मार्केटिंग बायोलॉजिकल ई लिमिटेड द्वारा किया जाता है। अब इसके कंपोजिशन के बारे में जान लेते हैं। नेस्कोपाइन 1.83 मिलीग्राम पर ml, सोडियम सिट्रेट 0.67 मिलीग्राम पर ml और अमोनियम क्लोराइड 7 मिलीग्राम पर ml, ये तीन कंपोजिशन को मिलाकर बनाया गया है। ऐसे तो बच्चों में खांसी की शिकायत हर मौसम में देखने को मिलता है, लेकिन मौसम बदलते समय या फिर बरसात के मौसम में ये शिकायत ज़्यादा देखने को मिलता है। बच्चों को होने वाले सूखी खांसी, सर्दी वाली खांसी, गीली बलगम वाली खांसी को ठीक करने के लिए कोस्कोपिन पेडियाट्रिक सस्पेंशन यूज किया जाता है। बच्चों के खांसी के साथ छींके आना, नाक बहना, आँखों से पानी आना, इसे भी ठीक करने के लिए कोस्कोपिन पेडियाट्रिक सस्पेंशन यूज किया जाता है। बच्चों के नॉन स्टॉप खांसी आना और गले में सुरसुराहट या खुजली जैसा लगकर खांसी आना, लगातार खांसने के बाद भी बलगम नहीं निकलना, बलगम चिपचिपा होकर श्वास नली में फंसा रहना, इस कंडीशन में भी रिलीफ पाने के लिए कोस्कोपिन पेडियाट्रिक सस्पेंशन यूज किया जाता है। डोजेज ऑफ कोस्कोपिन पेडियाट्रिक सस्पेंशन 1 से 3 साल तक बच्चों के लिए 1.25 ml से लेकर 2.5 ml तक दिन में 3 बार दिया जाता है और 3 साल से लेकर 8 साल तक बच्चों के लिए 3 ml से लेकर 5 ml तक दिन में 3 बार दिया जाता है, या फिर शिशु रोग विशेषज्ञ द्वारा डोज निर्धारित किया जाता है। साइड इफ़ेक्ट्स ऑफ कोस्कोपिन पेडियाट्रिक सस्पेंशन: इसे पीने के बाद बच्चों को सुस्ती आ सकता है, नींद जैसा लग सकता है, पेट फूल सकता है, नोजिया यानी बोमी जैसा लग सकता है। अगर ज़्यादा अनकम्फर्ट फील हो तो दवा रोककर नज़दीकी शिशु रोग विशेषज्ञ से कंसल्ट किया जा सकता है। तो दोस्तों, ये थी कोस्कोपिन पेडियाट्रिक सस्पेंशन के बारे में जानकारी। कोई भी दवा डॉक्टर्स के प्रिस्क्राइब के बिना कंज्यूम ना करें और दवा लेने से पहले एक बार अपने नज़दीकी डॉक्टर से कंसल्ट अवश्य करें। ये वीडियो जनरल इन्फॉर्मेशन के लिए बनाया गया है। वीडियो देखकर दवा यूज करना हेल्थ के लिए हार्मफुल हो सकता है। हम उम्मीद करते हैं कि इन्फॉर्मेशन आपको अच्छा लगा होगा। थैंक यू वॉचिंग दिस वीडियो। गुड हेल्थ, हैप्पी लाइफ।